द न्यूज़ इंडिया के इस विशेष समाचार में आपका स्वागत है। ये खबर विशेष क्यों है? क्योंकि आप पर और हम पर करने वाली है ये खास असर। जहाँ पे बहुत सारे लोग बीमारी के कारण मर रहे हैं, यहाँ पे एक ऐसी खबर आई है जिसको सुन के आपको बुरा लगेगा। जहाँ पे लोग चीन में कोरोना वायरस के चलते मर रहे हैं, वहीं पे खांसी की दवा पीने से, जी हाँ, दवा लेने से 6 बच्चों की मौत हो चुकी है। जम्मू के उधमपुर में खांसी की दवा पीने से 9 बच्चों की मौत का मामला सामने आया है, जिसके बाद हिमाचल प्रदेश की फार्मास्यूटिकल कंपनी डिजिटल विजन की खांसी की दवा कोल्ड बेस्ट पीसी के उत्पादन पर रोक लगा दी गई है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक कोल्ड बेस्ट पीसी सिरप में जहरीले पदार्थ पाए गए हैं। देश के 8 राज्यों में इस दवा की बिक्री और उत्पादन पर रोक लगाने को कहा गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे कंपनियां दवा के नाम पे जहर बेच रही है, तो इन कंपनियों को ही तुरंत बैन कर देना चाहिए, क्योंकि ये कंपनियां लोगों की जान के साथ खेल रही है केवल पैसों के कारण और अपनी दवाइयों में जहर डाल रही है। सरकार को इन कंपनियों के ऊपर तुरंत से तुरंत एक्शन लेना चाहिए और इन्हें जल्दी बैन कर देना चाहिए।